तो दोस्तों, यहाँ से पाइप निकालने के लिए हमने बहुत कोशिश की, लेकिन पाइप हमारा वहाँ पे जा नहीं पा रहा है। वहाँ पे जाके हमें चेक करना होगा कि कुछ हट तो नहीं रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पे आके हमने पाया कि हमने साइड से थोड़ा सा दीवार को और तोड़ना पड़ेगा। हमने एक पत्थर और निकाला दोस्तों, और हमारा काम दोस्तों चल जाएगा। यह सुनिश्चित हम करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने एक छोटा सा पत्थर और निकाला और पाइप को हमने यहाँ से बाहर जो है वो निकाल दिया है दोस्तों। अब इस पाइप के टुकड़े को हम पाइप का टुकड़ा हमने वहाँ से दीवार को थोड़ा सा और तोड़ के बाहर निकाल दिया है दोस्तों। अब यहाँ पे जो मेरा बैंड लगा हुआ है दोस्तों, वहाँ पे मैं इसे सोलमेंट की मदद से चिपका लूँगा दोस्तों। सोलमेंट अच्छे से लगाएं दोस्तों। यहाँ बैंड के अंदर हम अच्छे से दोस्तों सोलमेंट लगा लेंगे। नीचे मिट्टी का काम है, इसलिए हम थोड़ी सी सोलमेंट पाइप पर पहले से ही लगा लेते हैं दोस्तों, ताकि वहाँ पे जब हम आउटर पे ये सोलमेंट दोस्तों नहीं लगा पाएंगे। तो इस वजह से हमने ये सोलमेंट थोड़ी सी बैंड के अंदर और थोड़ी सी पाइप के आगे हमने इसको लगा लिया है दोस्तों। और हम इस टुकड़े को इस बैंड के अंदर दोस्तों फंसा देंगे। ये देखिए दोस्तों, अच्छे तरीके से हमने बैंड को फंसा दिया है। तो ऑटोमेटिक जो पाइप पे हमने सोलमेंट लगाई थी दोस्तों, वो बाहर आके बाहर से जो हमने ऊपर बाहर सोलमेंट लगाई है, ऐसे ही यहाँ पे भी दोस्तों अपने आप ही पाइप पे लगाने से बाहर आ गई है सोलमेंट। 10 से 15 मिनट में दोस्तों ये सूख के बिल्कुल टाइट हो जाती है। यहाँ पे आप पानी छोड़ सकते हैं। अब दोस्तों, यहाँ से मेरा पाइप बाहर निकल गया है, बाहर चला गया है ये टुकड़ा। अब हम बाहर की तरफ दोस्तों एक बैंड लगा के पाइप के टुकड़े को नीचे उतारेंगे, और नीचे के कमरे में हमने आरओ लगाना है दोस्तों। वहाँ पे हम आरओ की फिटिंग करेंगे दोस्तों। चलते हैं दोस्तों पीछे की साइड, मिलते हैं दोस्तों एक छोटे से ब्रेक के बाद। राज रिपेयरिंग सेंटर दोस्तों, हमेशा सेवा में तैयार।